हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं बना रही हूँ सूजी का हलवा। तो यहाँ मैं कढ़ाई में तेल ऐड कर रही हूँ 2 टेबलस्पून, और साइड बाय साइड यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट्स रखे, इसको मैं अभी वॉश करके कट करके रखूँगी। यहाँ मैंने सूजी ली है हाफ बोल, जो मेरा बोल था उसमें से हाफ बोल मैंने ली है सूजी। और यहाँ इलायची और लौंग कुछ ले लिया है मैंने 4 से 5, और ये केसर है, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड करें वरना ना करें। केसर से थोड़ा कलर और खुशबू अच्छी आ जाएगी हलवे में, बहुत ही मज़ेदार लगेगा इंशाल्लाह। तो यहाँ मैंने तेल में सूजी ऐड की और उसको मैं हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लूँगी तेल में ही, और वो मैं तेल में ये इलायची और लौंग ऐड करना भूल गई, तो वह भी मैं कर रही हूँ, तो कोई बात नहीं, आप ऊपर से भी कर सकते हैं, आप इसका पाउडर भी डाल सकते हैं इलायची का। तो बस इसको मैं भून लूँगी, और अब मैं इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ। तो चीनी मैंने 2 से 3 टेबलस्पून ली है, और अगर रिक्वायरमेंट हो तो आप इसमें और भी ऐड कर सकते हैं टेस्ट के हिसाब से अपने। मीनवाइल आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, मुझे कमेंट करें, सपोर्ट करें। तो यहाँ देखिए मैं ये मेरी जो सूजी है भून चुकी है अच्छे से, तो यहाँ मैं अब मैं पानी ऐड कर रही हूँ। तो पानी मैंने जितनी सूजी ली थी उसका डबल मैंने पानी डाला है, हाफ बोल मेरी सूजी थी तो मैंने डबल पानी इसमें ऐड कर दिया, बोल पूरा एक बोल। और अब मैं यहाँ इसमें केसर ऐड कर रही हूँ, 1 पिंच केसर ऐड कर दिया, तो इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो ये देखिए 5 मिनट बस मैंने ढक के पकाया, और देखिए कितनी जल्दी ये पानी पूरा अब्ज़ॉर्ब कर लिया सूजी ने। और अगर भी इसमें अगर आपको और पानी ऐड करना है, और थोड़े सी हम पतला ही रखेंगे सूजी को, हम थोड़ा हलवे को पतला ही रखेंगे, क्योंकि ये एट द एंड ये काफ़ी पानी सोख इसका कर लेता है सूजी, तो और फिर वो बहुत ही केक जैसा बन जाती है सूजी। तो थोड़ा पानी हम इसमें ज़्यादा ऐड करेंगे ताकि ये थोड़ी लिक्विडी रहे। तो बस इसमें से अब हम ड्राई फ्रूट्स ऊपर से गार्निशिंग कर देंगे, और मैंने थोड़ा सा बीच में भी इसमें डाला है ड्राई फ्रूट्स, जब ये हल्की हल्की पक गई थी तो मैंने बीच में भी ऐड किया, और अभी ये मैं गार्निशिंग के लिए भी डाल रही हूँ। तो फिर मिलेंगे हम नए वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।